हेलो फ्रेंड्स, क्या आप मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स करना चाहते हैं पर आपको समझ नहीं आ रहा कि कौन सा इंस्टीट्यूट ज्वाइन करें? तो इसका जवाब है एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट। बिकॉज एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट इज द इंडियाज नंबर 1 बेस्ट मोबाइल रिपेयरिंग इंस्टीट्यूट। एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट में आपको माइक्रो लेवल से लेकर एडवांस चिप लेवल तक की रिपेयरिंग सिखाई जाती है, जिसमें आपको EMMC, ऑल टाइप IC वर्क, डबल डेकर रिपेयरिंग, UFI बॉक्स और भी लेटेस्ट टॉपिक्स पे आपको रिपेयरिंग सिखाई जाएगी। आपको यहाँ पर सिर्फ हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग ही नहीं, मेनली आपको मोबाइल ट्रेसिंग पे फोकस किया जाएगा। मोबाइल ट्रेसिंग सीखने के बाद आप किसी भी मोबाइल में किसी भी तरीके के फॉल्ट को रिपेयर कर सकते हैं। मोबाइल रिपेयरिंग एक ऐसा काम है जिसमें आप कम से कम बजट में आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं 2025 तक 869 मिलियन मोबाइल यूजर्स हो जाएंगे। इसका मतलब भविष्य में मोबाइल रिपेयरिंग कभी ना खत्म होने वाला काम है। इसी के साथ भारत सरकार द्वारा 2022 में कई नई मोबाइल रिपेयरिंग कंपनी स्टार्ट हो रही हैं, जिसके चलते भारत सरकार को 1 लाख से भी अधिक मोबाइल इंजीनियर्स की आवश्यकता होगी। तो आप आज ही हमारा मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स ज्वाइन करके मोबाइल इंजीनियर बन सकते हैं। तो नीचे दिए गए ज्वाइन नाउ पे क्लिक करिए और अपनी क्लासेस स्टार्ट करिए। मिलते हैं क्लास में। बाय बाय।